अमरीकी हुक्काम का कहना है कि ईरान में गुज़त रोज़ होने वाले धमाकों में दाइश मुलवस हो सकती है अमरीकी हुक्काम के मुताबिक ईरान में होने वाले धमाके दाइश के हमलों से मिलते जलते हैं बाइडन इंतज़ामिया के सीनियर अहदेदार का कहना है कि दाइश माजी में भी ऐसे हमले करती रही है वाजह रहे कि गुज़त रोज़ ईरान के शहर किरमान में कब्रिस्तान के क़रीब दो धमाकों में 103 सौ तीन अफ़राद जां बहक और एक सौ सत्तर ज़ख़्मी हो गए थे ईरानी मीडिया के मुताबिक धमाका खैर मवाद से भरे दो थैले कब्रिस्तान के बाहर रखे गए थे ईरानी कमांडर कासिम सुलेमानी भी इसी कब्रिस्तान में मदफ़ून हैं जिनकी गुज़्तर रोज़ चौथी बरसी के मौके पर वहां सैकड़ों अफराद फातिहा खानी कर रहे थे कि दो धमाके हुए वाजह रहे कि कासिम सुलेमानी को तीन जनवरी दो को इराक़ में अमरीकी ड्रोन हमले में शहीद किया गया था सिफ़र